साथियों, ये देख सकते हो क्या है कि जैसे आप जानते हो कि आज बारिश इतना भयंकर हो गई। हमारे गांव में जो एक खेत था उसके वजह से बारिश पूरे हार भर गया, क्योंकि ये देखो ग्राम पंचायत का अंदर का है ये हमारे गांव का, और ये सारी पब्लिक है। हर जगह पे पानी ही पानी नज़र आ रहा है। और बाकी का जो रहा ना, देखे कैसे भरा, इसमें बारिश हुआ। अब ये देखो ग्राम पंचायत हमारा जो पुरानी जागीर का है, तो अब देख सकते हो कैसा है नज़ारा।